हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू USNMix चैनल। आप लोग सब कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग सब अच्छे हैं। आज हम लोग ने LG मैजिक रिमोट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो मैजिक रिमोट क्या है? व्हाट इज मैजिक रिमोट? अगर आपके पास कोई स्मार्ट टीवी है तो क्या कैसे आप इस मैजिक रिमोट को अब इस टीवी से कनेक्ट करेंगे, तो ये सब कुछ आज हम लोग वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मैजिक रिमोट इज इनिशिएटिव कंट्रोल इज एट हैंड, and with LG Magic Remotes you can control your entertainment by simply clicking, scrolling or by using unique LG voice met speech recognition technology। तो ये पूरा कंट्रोल होगा टीवी आपके रिमोट कंट्रोल से, ये मैजिक रिमोट से। इसमें स्क्रॉलिंग रहेगा, इसमें क्लिक रहेगा एंड आपका वॉइस कमांड भी ये से टीवी को ऑपरेट होगा। मतलब ये लाइक जो आप कंप्यूटर में माउस होगा उसी तरह स्क्रॉल बटन रहेगा, इसमें क्लिक भी रहेगा, इसी तरह आप टीवी को ऑपरेट कर सकेंगे। इसमें दूसरा कोई भी डिवाइस टीवी में लगाएंगे तो उस दूसरा डिवाइस से भी आप जब टीवी को कनेक्ट करेंगे तो उसी को भी आप इस रिमोट कंट्रोल से ऑपरेट कर सकेंगे। तो चलिए देखते हैं इसका फुल फीचर्स एंड डिटेल अबाउट दिस मैजिक रिमोट। बहुत सारा रिमोट कंट्रोल मार्केट में है, मगर आप पहले आपका LG स्मार्ट टीवी का मॉडल नंबर देख लीजिएगा एंड वो कौन ईयर का है, कौन साल का है। मतलब 2017 साल के रिमोट कंट्रोल अलग है, टीवी जो है उसी के हिसाब से रिमोट कंट्रोल भी अलग होगा। 18 साल के टीवी जो मॉडल नंबर है उसका रिमोट कंट्रोल अलग होगा। 2019 साल का जो स्मार्ट टीवी है LG उसके लिए भी मैजिक रिमोट अलग होगा। तो अलग अलग टीवी के लिए अलग अलग मॉडल नंबर के लिए रिमोट भी कंट्रोल भी अलग अलग है। तो पूरा डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, प्रोडक्ट लिंक उसी से मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। प्रोडक्ट लिंक से खरीदेंगे तो आपको जरूर कुछ डिस्काउंट मिलेगा, मगर खरीदने से पहले पूरा स्पेसिफिकेशन एंड फीचर्स एक बार देख लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं ये मैजिक रिमोट क्या है। तो मैजिक रिमोट LG में जो आता है, ये मैजिक रिमोट से ही आप पूरा टीवी को ऑपरेट करेंगे। दोस्तों LG स्मार्ट टीवी इंक्लूड्स a magic remote control that acts as both a cursor and a remote control and a screen remote that allows you to operate your smart TV and the external devices connect to your smart TV। मतलब इस LG जो मैजिक रिमोट होगा इसको ये पूरा माउस की तरह काम करेगा। इसमें कर्सर होगा, इसमें रिमोट कंट्रोल के काम करेगा एंड स्क्रीन रिमोट ये भी काम करेगा एंड ये अलाउ करेगा आपको स्मार्ट टीवी बाहर से भी स्मार्ट टीवी में कोई डिवाइस लगाएंगे जैसे पेन ड्राइव, टैब, लैपटॉप, स्मार्ट डिवाइस, DSLR कैमरा, कुछ भी आप कनेक्ट करेंगे तो इस मैजिक रिमोट से ही और ये बाकी डिवाइस जो कनेक्टेड डिवाइस होगा वो भी ऑपरेट होगा। तो ये LG टीवी में पहली बार अगर आप ये रिमोट इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको पहली बार में आपको इस टीवी से ये रिमोट को मैजिक रिमोट को रजिस्टर करना पड़ेगा। तो दो काम करना पड़ेगा, पहले रजिस्टरिंग द मैजिक रिमोट कंट्रोल एंड देन कॉन्फ़िगरिंग द मैजिक रिमोट कंट्रोल। तो हाउ कैन यू रजिस्टर दिस मैजिक रिमोट कंट्रोल दिस स्मार्ट टीवी? कैसे आप रजिस्टर करेंगे? तो यू मस्ट रजिस्टर द मैजिक रिमोट कंट्रोल ऑन योर स्मार्ट टीवी व्हेन यू यूज द फर्स्ट टाइम। जब पहली बार इस्तेमाल कर रहे हैं तो पहली बार में आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। रजिस्टर योर मैजिक रिमोट कंट्रोल यूजिंग दिस व्हील की, मतलब व्हील बटन रहेगा आपको जो ओके बटन होगा। परफॉर्म द फॉलोइंग स्टेप्स, ये स्टेप्स आपको पहले करना पड़ेगा। टर्न ऑन द स्मार्ट टीवी को ऑन करना पड़ेगा एंड देन वेट फॉर 10 सेकंड्स, 10 सेकंड आपको वेट करना पड़ेगा व्हाइल योर स्मार्ट टीवी टर्न्स ऑन। जब तक ये टीवी स्मार्ट नहीं हो रहा है 10 सेकंड लगेगा इस टीवी को ऑन होने में। 10 सेकंड में आपको वेट करना पड़ेगा एंड देन एम द मैजिक रिमोट कंट्रोल एट द स्मार्ट टीवी। मतलब स्मार्ट ये जो टीवी के साथ ये मैजिक रिमोट अब सामने लाएंगे तो देन प्रेस व्हील बटन, ओके बटन क्लिक करने के ये मैसेज अपीयर्स ऑन दिस मैजिक रिमोट कंट्रोल इज रजिस्टर्ड। जो ऑटोमेटिकली इसमें टीवी में आपको मैसेज आएगा जो टीवी से ये मैजिक रिमोट आपके टीवी में रजिस्टर्ड हो चुका है। इफ द मैजिक रिमोट डज नॉट रजिस्टर्ड, अगर रजिस्टर्ड नहीं होगा देन टर्न ऑन योर स्मार्ट टीवी ऑफ एंड ऑन अगेन एंड रिपीट द रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। तो इसको टीवी को ऑफ कर दीजिएगा, फिर ऑन कर दीजिएगा, फिर ये स्टेप दोबारा करना पड़ेगा जब तक ये रजिस्टर्ड नहीं होगा। तो जब जैसे कंप्यूटर में मैजिक रिमोट रहता है इसी तरह इस रिमोट कंट्रोल से इस टीवी में कर्सर भी रहेगा। मतलब कंप्यूटर की तरह ये कर्सर की तरह काम करेगा। तो क्या करना पड़ेगा इसमें? सेटिंग्स करना पड़ेगा। पहले स्मार्ट होम में जाना है, सेटिंग्स में जाना है, फिर ऑप्शंस पॉइंटर को सिलेक्ट करना है। टू कॉन्फ़िगर द स्पीड, शेप एंड साइज ऑफ दिस मैजिक रिमोट कंट्रोल पॉइंटर, परफॉर्म द फॉलोइंग स्टेप्स। मतलब इस जो पॉइंटर होगा इस पॉइंटर को आप इसका साइज, इसका स्पीड, इसका शेप ये सब कुछ चेंज कर सकते हैं। LG मैजिक रिमोट का बटन का पूरा फंक्शंस देख लेते हैं। पहले क्या क्या बटन है इसमें? सिंगल क्लिक एक्सेस योर फेवरेट प्रोग्राम विद सिंगल क्लिक 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ये सब बटन रहेगा, आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकेंगे। इसके अलावा आप देख रहे हैं कि ऊपर में पावर ऑन ऑफ है, उसमें ऑन होगा टीवी, ऑफ भी होगा एक ही बटन से। जो इंपॉर्टेंट है सबसे, थिंक यू AI स्पीक, इसमें ये वाला बटन आपको होल्ड करके आप कुछ भी वॉइस कमेंट देंगे उसी की तरह टीवी ऑपरेट होगा।
ये फंक्शन से आप गूगल असिस्टेंट, अमेजन एलेक्सा कुछ भी ऑपरेट कर सकेंगे। तो प्रेस एंड होल्ड द स्पीक बटन एंड गिव वॉइस कमेंट। वॉइस कमेंट देने के लिए थिंक यू स्पीक ये बटन आपको प्रेस करना पड़ेगा। नाउ द हॉट कीज आपको जैसे कि नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम वीडियो ये सब कुछ डायरेक्टली एक्सेस करने के लिए इसमें हॉट कीज दिया हुआ है। डायरेक्ट की फॉर नेटफ्लिक्स, डायरेक्ट की फॉर अमेजन प्राइम वीडियो, लॉन्ग प्रेस फॉर एलेक्सा। तो आप ज्यादा देर तक इसको प्रेस करके रखेंगे तो अमेजन एलेक्सा भी काम मतलब हेल्प पाएगा। अभी जो बोल रहे हैं कि जिसमें पॉइंट क्लिक स्क्रॉल एक ही बटन से काम होगा, आप देख रहे हैं ये बहुत ही कम का है। इसी स्क्रॉल जैसे माउस स्क्रॉल होता है कर्सर को स्क्रॉल करने के लिए, तो एकदम पूरा उसी तरह काम करेगा। पॉइंट क्लिक स्क्रॉल एक ही बटन से होगा। मूव योर मैजिक रिमोट कर्सर ओवर कंटेंट एंड प्ले विथ ए सिंपल क्लिक, इवन ड्रैग एंड ड्रॉप, ये सब कुछ काम इसी कर्सर से हो जाएगा, ये बटन से हो जाएगा। एंड द यूनिवर्सल कंट्रोल, तो कंट्रोल एंड एक्सेस योर सेट टॉप बॉक्स, स्पीकर्स एटसेट्रा विद अ सिंगल रिमोट। तो ये यूनिवर्सल कंट्रोल भी मतलब ये बटन भी रहेगा, इसी से आप पूरा रिमोट कंट्रोल का पूरा ऑपरेट कर सकेंगे। इसी तरह टीवी ऑपरेट होगा। इसके अलावा इसमें चैनल चेंज करने के प्लस है, माइनस है, वॉल्यूम को चेंज करने के लिए अलग सा बटन है, सेटिंग्स के लिए अलग सा बटन है। ये पूरा डिटेल हम लोग अभी देखें। नाउ विल वॉच द बेसिक फंक्शंस ऑफ दिस एलजी मैजिक रिमोट। तो एलजी मैजिक रिमोट का बेसिक फंक्शंस देखते हैं। तो मैजिक रिमोट कंट्रोल ऑफर्स पॉइंटिंग, व्हील स्क्रॉलिंग, पैटर्न जेस्चर एंड वॉइस रिकॉग्निशन फंक्शंस। तो ये सब फंक्शंस तो रहेगा मैजिक रिमोट से। आप मैजिक पॉइंटिंग कर सकेंगे, व्हील स्क्रॉलिंग कर सकेंगे, पैटर्न जेस्चर ये सब कुछ कर सकेंगे, वॉइस रिकॉग्निशन कुछ सब कुछ फंक्शंस रहेगा इस टीवी में। एंड यू कैन यूज दिस फंक्शंस ऑफ दिस मैजिक रिमोट कंट्रोल टू कन्वीनियंटली नेविगेट द इंटरफेस ऑफ योर स्मार्ट टीवी। तो ये सब कुछ आप कर सकेंगे इस रिमोट कंट्रोल से। दो काम कर सकेंगे यूजिंग दिस मैजिक रिमोट कंट्रोल एंड यूजिंग पैटर्न जेस्चर्स। तो दोनों ही हम देखेंगे। पहले देखेंगे यूजिंग दिस मैजिक रिमोट कंट्रोल पावर बटन। इसमें पावर बटन होगा। तो पावर बटन क्या काम करता है? टर्न्स योर टीवी ऑन और ऑफ, ऑन और ऑफ बटन रहेगा। आप देख रहे हैं लाल जो रेड कलर का होगा ऊपर में, लेफ्ट साइड में ऊपर में, तो पावर बटन हो। पावर बटन से आप ऑन और ऑफ करेंगे टीवी को। स्मार्ट होम, होम रहेगा, होम बटन रहेगा। इसमें ओपन्स द होम स्क्रीन ऑन योर टीवी, स्मार्ट टीवी। मतलब टीवी में होम स्क्रीन आने के लिए होम बटन को क्लिक करना पड़ेगा। बैक बटन होगा, रिटर्न टू द प्रीवियस स्क्रीन और फंक्शंस, मतलब जो फंक्शंस आप आ गए मगर बैक करना चाहते हैं तो बैक बटन रहेगा। वॉइस रिकॉग्निशन, जो थिंक यू एआई, ये फंक्शंस करने के लिए वॉइस रिकॉग्निशन बहुत ही अच्छा मतलब ये रिमोट है, रिमोट में है ये फंक्शन सबसे अच्छा है, क्योंकि ये वॉइस रिकॉग्निशन से आप अमेजन एलेक्सा, गूगल असिस्टेंट ये सब आप इसमें ही चला सकेंगे। तो ये वॉइस रिकॉग्निशन बटन भी है। नेविगेशन, नेविगेट द इंटरफेस, दिस कॉजेज द पॉइंटर फॉर द मैजिक रिमोट कंट्रोल टू डिसअपीयर एंड फोकस सिंबल टू अपीयर। तो ये नेविगेट बटन रहेगा, एडजस्ट द फोकस। एंड व्हील बटन रहेगा, टर्न ऑन व्हील, ओके बटन, फॉरवर्डेड बैकवर्ड, स्क्रॉल अप डाउन टू पेज दिस डाउन चैनल। मतलब स्क्रॉल, अब रिमोट कंट्रोल एक बार हाथ में आएगा फिर वीडियो देखेंगे आपको पूरा पता हो जाएगा। व्हील बटन से आप अप डाउन करेंगे, जैसे कि कंप्यूटर में वेरी इजीली यू कैन ऑपरेट दिस एंड प्रेसिंग दिस व्हील, ओके बटन, रन सिलेक्टेड देम। तो मतलब जब चलाएंगे तो इसको पता चल ही जाएगा। 3D टर्न ऑफ मोड रहेगा इसमें, टर्न 3D मोड ऑन और ऑफ रहेगा। एंड क्विक मेनू के लिए 1 2 3 प्रेस करना पड़ेगा। रियल टाइम टीवी प्रोग्राम्स, एक्सटर्नल इनपुट्स एंड ओपन स्क्रीन रिमोट्स एंड वीडियोस, फोटोज, म्यूजिक फाइल्स टू ओपन क्विक मेनू करने के लिए 1 2 3। वॉल्यूम बटन रहेगा, कंट्रोल्स द वॉल्यूम ऑफ योर स्मार्ट टीवी, एक्सटर्नल डिवाइसेस, कुछ भी बाहर से भी कोई डिवाइस लगाएंगे उसको वॉल्यूम कंट्रोल करने के लिए वॉल्यूम बटन रहेगा। म्यूट बटन भी रहेगा, टर्न्स द म्यूट बटन ऑन और ऑफ कर सकेंगे। तो यूजिंग पैटर्न जेस्चर्स यू कैन मूव मैजिक रिमोट कंट्रोल इन सर्टेन वेज। टू यूज पैटर्न जेस्चर्स परफॉर्म द फॉलोइंग स्टेप्स। ये सब कुछ करना पड़ेगा आपको, ये फॉलोइंग स्टेप्स थोड़ा देख लीजिएगा। एम द मैजिक रिमोट कंट्रोल एट योर स्मार्ट टीवी, मतलब स्मार्ट टीवी से रिमोट कंट्रोल से आपको टीवी के सामने लाना है। होल्ड डाउन द व्हील की, व्हील ओके बटन को क्लिक करना है ऑन द मैजिक रिमोट कंट्रोल। ए राउंड आइकॉन अपीयर्स ऑन योर स्क्रीन, मतलब स्क्रोलिंग का जो आपका लोगो होता है वही आ जाएगा आपके स्क्रीन पर। होल्ड डाउन द व्हील ओके बटन एंड ड्रॉ द डिजायर्ड पैटर्न एंड आउटलाइन ऑफ दिस पैटर्न अपीयर्स ऑन स्क्रीन। मतलब इसमें आपका पैटर्न जो आपका अपीयर होगा इस स्क्रीन में, मतलब टीवी में। रिलीज दिस व्हील बटन ऑन मैजिक रिमोट कंट्रोल टू रन द पैटर्न जेस्चर्स, मतलब आपको जो पैटर्न करना है ये जेस्चर आ जाए, मतलब करने के लिए को व्हील की को एक बार होल्ड से मतलब आपको रिलीज कर देना है। द फॉलोइंग ऑफ दिस पैटर्न जेस्चर्स यू कैन यूज दिस स्मार्ट टीवी। क्या क्या करना पड़ेगा अब एक बार देख लीजिएगा। नाउ व्हेन ड्राइंग, मतलब जब आप ये ड्रॉ करेंगे स्मार्ट टीवी में, व्हेन ड्राइंग 2 or more patterns you must draw the second pattern with 1 second or releasing the wheel OK button। wheel OK बटन को रिलीज करके ही आप कर सकेंगे। and after the first pattern and after the second the pattern input
is terminated when the first pattern is run. Pattern gestures may not work when certain windows are open. मतलब कुछ ज्यादा विंडोज ओपन रहेगा तो इसमें काम नहीं करेगा। मतलब अगर आप रिमोट कंट्रोल चला लेंगे तो आपको पता पूरा हो जाएगा। तो LG मैजिक रिमोट का वॉइस रिकॉग्निशन ये फीचर्स भी रहेगा इस मैजिक रिमोट में। इसमें ये मैजिक रिमोट जो है इसमें जो स्पीक जो वॉइस रिकॉग्निशन जो वॉइस वाला स्पीक वाला जो बटन है उसको होल्ड करके अगर आपने कोई भी बात मैंने कोई भी कमेंट देंगे वही कमेंट आपको कीवर्ड की तरह काम करेगा। तो ये वॉइस रिकॉग्निशन बटन बहुत ही काम का है। इससे आप अमेजन अलेक्सा, गूगल असिस्टेंट ये कुछ भी आप इसमें टीवी में ऑपरेट कर सकेंगे, मतलब इस डिवाइस से चला सकेंगे। तो इसमें आप इसके अलावा आप सर्चिंग भी कर सकेंगे। कुछ किसी को कमेंट्स करना है कोई सोशल नेटवर्क में तो आप डायरेक्टली इसको एक्सेस करके जो बोलेंगे एक बार चेक कर लीजिएगा, फिर भी जब बोलेंगे वही कमेंट इसमें लिखा हो जाएगा। जस्ट सिंपली यू जस्ट सेंड दिस, मतलब आपको टाइप नहीं करना पड़ेगा, कुछ भी आप काम वॉइस से काम कर चला देंगे। ये सिंपली प्रोसेस है। ये पूरा आपको पता होगा, अगर आप ऐसे कंप्यूटर यूज करते हैं तो पूरा पता होगा, उसी की तरह काम करेगा, वॉइस की तरह काम होगा। वॉइस को चेंज करना चाहता है, टू चेंज द वॉइस रिकॉग्निशन लैंग्वेज टू द स्मार्ट होम, देन गो टू द स्मार्ट होम में जाना है, देन सेटिंग्स, देन ऑप्शंस, देन लैंग्वेज, देन वॉइस रिकॉग्निशन लैंग्वेज। पहले आपको सेटिंग्स में जाना पड़ेगा, फिर ऑप्शंस में, फिर लैंग्वेज में, एंड देन वॉइस रिकॉग्निशन लैंग्वेज। किस लैंग्वेज से आप बोलेंगे उस वॉइस को, उस लैंग्वेज को आपको देना है। अगर आप सेट कर दिया हिंदी, देन यू जस्ट स्पीक इन हिंदी, तो कंप्यूटर आपको समझ लेगा कि हिंदी बोल रहे हैं, तो हिंदी के हिसाब से वो कीवर्ड को देके उसमें सर्च आ जाएगा, ब्राउज आ जाएगा। कोई भी कमेंट्स करना, कुछ किसी भी काम आप वॉइस की तरह कर दीजिए। तो चलिए देखते हैं दूसरा फीचर्स ऑफ दिस LG मैजिक रिमोट। ये है स्क्रीन रिमोट। मतलब स्क्रीन रिमोट जैसे कि ऑन स्क्रीन कीबोर्ड रहता है, उसी तरह ऑन स्क्रीन रिमोट कंट्रोल भी हो जाएगा। यू कैन यूज दिस ऑन स्क्रीन रिमोट टू ऑपरेट योर स्मार्ट टीवी और एक्सटर्नल डिवाइसेस। नाउ अनदर फीचर इज यूनिवर्सल कंट्रोल। मतलब ये बटन से आपको यूनिवर्सली जो इस टीवी में बाहर से कोई भी डिवाइस लगाएगा तो उसको आप ऑपरेट कर सकेंगे। यू कैन रजिस्टर एन एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्टेड टू योर स्मार्ट टीवी यूजिंग स्क्रीन रिमोट एंड ऑपरेट इट थ्रू यूनिवर्सल कंट्रोल। जो स्क्रीन रिमोट होगा उसी तरह से आप इसमें कनेक्ट कर सकेंगे। स्क्रीन रिमोट कंट्रोल से आप इसको कनेक्ट करके यूनिवर्सल कंट्रोल से आप ऑपरेट कर सकेंगे। मगर ये आसान नहीं होता है, सब डिवाइस इसमें कंपेटेबल नहीं होता है। जैसे कि द स्क्रीन रिमोट ओनली सपोर्ट्स प्रोडक्ट्स फ्रॉम द मैन्युफैक्चरर दैट यू कैन सिलेक्ट इन द यूनिवर्सल कंट्रोल सेटिंग्स। प्रोडक्ट्स फ्रॉम द सम मैन्युफैक्चरर्स आर नॉट सपोर्टेड, मतलब दूसरा कोई प्रोडक्ट के लिए ये सपोर्टेड नहीं होगा। इसके लिए सेटिंग्स ऑफ द यूनिवर्सल कंट्रोल एंड यूजिंग द यूनिवर्सल कंट्रोल इज वेरी सिंपल। आपको सेटिंग करने के लिए आपको क्विक मेनू में जाना है तो 1 2 3 एंड टू सेट ऑप्शंस आएगा, सेटिंग्स आएगा, ऑप्शंस एंड सेट द यूनिवर्सल कंट्रोल। एकदम सिंपल प्रोसेस। अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो फिर कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट्स भी कर सकते हैं। एंड होम थिएटर के लिए भी एक ही बात हो, होम थिएटर, साउंड बार और कुछ भी प्लेयर आप इसमें से बाहर से एक्सटर्नली इस टीवी में कनेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आप यूनिवर्सल कंट्रोल बटन से आपको पूरा ऑपरेट कर पाएंगे। स्क्रीन रिकॉर्डर जो होगा उसी से आप कनेक्ट करके फिर यूनिवर्सल कंट्रोल से आप इसको कंट्रोल कर सकेंगे। एंड यूजिंग दिस यूनिवर्सल कंट्रोल कैसे करेंगे, हर बटन काम भी नहीं करेगा। जैसे कि बैक, नेविगेशन, व्हील, चैनल, ये सब भी काम कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, मतलब कोई ठीक नहीं है। काम पूरा करेगा बाहर एक्सटर्नल डिवाइस थ्रू दिस रिमोट कंट्रोल, ये हर डिवाइस में नहीं होगा। कुछ मैन्युफैक्चरर जो मैंने मतलब इसमें दिया, जैसे LG का होगा तो LG ब्रांड ही सपोर्टेड आएगा, ज्यादा करके चांस है। तो ये था पूरा डिटेल अबाउट दिस मैजिक रिमोट। ये मैजिक रिमोट का पूरा वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा, एंड अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। कुछ कमेंट्स करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट्स भी कर सकते हैं। एंड नीचे बहुत सारा मैजिक रिमोट का प्रोडक्ट दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोडक्ट लिंक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के प्रोडक्ट लिंक से कर देंगे तो आपको जरूर कुछ डिस्काउंट मिलेगा। तो दैट्स इट एंड हैव अ नाइस डे एंड थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो वंस अगेन। थैंक यू।